अच्छा सर, मौसम बहुत बदलता रहता है। जैसे मैंने शुरू में कहा कि हमारे देश में हर 3-4 महीने मौसम बदलता रहता है। दिल्ली एनसीआर में तो और भी बहुत सारी समस्याएं हैं पॉल्यूशन की। आजकल लोगों को सूखी खांसी बहुत हो रही है। कह रहे हैं पहले खांसी में कफ बहुत आता था, अब सूखी खांसी, खाली ढिच्चे ढिच्चे चलता रहता है। कैसे इससे ओवरकम करें आयुर्वेद से? सेंधा नमक, सिंपल, जो रॉक साल्ट है, उसकी एक चुटकी, 1 चम्मच शहद, हनी, उसमें मिक्स करो। ऐसे बच्चों की तरह चाट चाट के लो, ऊपर से कोसा पानी पी लो, सुबह तक खांसी खत्म? शांत। क्या बात कर रहे हैं।